अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, वेलकम मेरे यूट्यूब चैनल पीसी फैंडम। सो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं आपके लिए लाया हूँ ब्लूस्टैक 4 की साउंड प्रॉब्लम का सोल्यूशन। फ्रेंड्स, वैसे तो मुझे ये प्रॉब्लम नहीं आ रही है, लेकिन मैं आपको इस वीडियो में उसके पॉसिबल सोल्यूशंस बता सकता हूँ, जिसको फॉलो करके उम्मीद है कि आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, जल्दी से वीडियो को शुरू कर देते हैं। फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दें, हमारी इस वीडियो को लाइक कर दें। सो लेट्स स्टार्ट द वीडियो। तो फ्रेंड्स, सोल्यूशन नंबर 1 ये है कि आप टास्क बार में जाएं और यहाँ पर आपको स्पीकर्स का आइकन दिख रहा होगा, इस पर क्लिक करें और चेक कर लें कहीं आपकी साउंड लो तो नहीं या ये डिसेबल तो नहीं। तो फ्रेंड्स, बढ़ते हैं हम अपने सोल्यूशन नंबर 2 की जानिब, जो कि है ड्राइवर अपडेट। तो फ्रेंड्स, अपने दिस पीसी में जाएं, राइट क्लिक करें, प्रॉपर्टीज़ में जाएं और यहाँ पर डिवाइस मैनेजर सर्च करें और इस पर क्लिक कर दें। जैसे आप क्लिक करते हैं तो आपके पास कुछ इस तरह का इंटरफेस आ चुका है। यहाँ पर सर्च करें आप साउंड वीडियोस एंड गेम कंट्रोलर्स और ड्रॉप डाउन मेन्यू पर क्लिक करें। इसके बाद आपके पास कुछ आपके साउंड ड्राइवर्स आ चुके हैं, इन पर राइट क्लिक करें और अपडेट ड्राइवर सॉफ्टवेयर पर क्लिक कर दें और सर्च ऑटोमेटिकली फॉर अपडेट ड्राइवर सॉफ्टवेयर पर क्लिक करें। इसके लिए फ्रेंड्स आपको इंटरनेट कनेक्शन की ज़रूरत पड़ेगी, तो इंटरनेट कनेक्शन अवेलेबल होने के बाद आप सर्च ऑटोमेटिकली फॉर अपडेट पर क्लिक कर दें, तो ये ऑटोमेटिक आपका ड्राइवर अपडेट कर देगा। देखिए फ्रेंड्स, द बेस्ट ड्राइवर सॉफ्टवेयर फॉर योर डिवाइस इज़ ऑलरेडी इंस्टॉल्ड। तो फ्रेंड्स, आपके पास जितने भी ड्राइवर आए उन पर राइट क्लिक करके अपडेट ड्राइवर सॉफ्टवेयर पर क्लिक कर दीजिएगा। तो फ्रेंड्स, अब बढ़ते हैं हम अपने नेक्स्ट सोल्यूशन की जानिब। तो फ्रेंड्स, हमारा नेक्स्ट सोल्यूशन है कि हम ब्लूस्टैक में साउंड को चेक करें कहीं वो डिसेबल तो नहीं। तो इसके लिए आप यहाँ राइट कॉर्नर पर जाएँ, यहाँ पर आपको सेटिंग का ये आइकन दिख रहा होगा, इस पर क्लिक कर दें। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको वॉल्यूम कंट्रोल ऑप्शन मिल रही है, चेक कर लें कहीं आपका ये साउंड डिसेबल तो नहीं। इस पर कुछ इस तरह से क्रॉस लगा हुआ नज़र आ रहा होगा, आपको जूम करके दिखा देता हूँ। देखिए फ्रेंड्स, और यहाँ पर प्लस पर क्लिक करके आप इसे चेक कर लें और फुल कर लें। इसके बाद आप नेक्स्ट ऑप्शन पर चलते हैं, सेटिंग्स। अगर आपकी पिछले स्टेप्स फॉलो करके आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रही तो आप नेक्स्ट स्टेप फॉलो कर लें, जो कि सेटिंग्स का ऑप्शन है। इस पर क्लिक करते हैं तो हमारे पास कुछ इस तरह का सेटिंग्स का डिस्प्ले आ चुका है। यहाँ पर आप इंजन पर क्लिक कर दें। जैसे आप इंजन पर क्लिक करते हैं तो आपके पास कुछ इस तरह का ओपन जीएल आपके पास सिलेक्ट होगा, तो आप डायरेक्टक्स चूज़ कर लें। डायरेक्टक्स चूज़ करने के बाद आप अपने कोड चेक कर लें। अगर आपके कोड्स लो हैं तो आप मैक्सिमम 3 कोड्स सिलेक्ट कर लें और आप अपनी मेमोरी जो है इसको फुल कर दें। फुल करने के बाद आप रीस्टार्ट कर लें अपने सिस्टम को, और रिस्टार्ट करने के बाद चेक कर लें अगर आपकी प्रॉब्लम सॉल्व है तो ठीक है, वरना आप नेक्स्ट स्टेप फॉलो कर लें। नेक्स्ट स्टेप में हम चलते हैं अपनी प्रीफ्रेंसेस पर। तो फ्रेंड्स, एडवांस पर क्लिक करें। एडवांस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपके पास कुछ इस तरह का ऑप्शन शो हो रहा होगा। यहाँ पर आपके पास जो प्रोफाइल है वो ओपन प्लस 3T सिलेक्ट होगी, आप इसे चेंज करें, ओपन प्लस 5 पर क्लिक कर दें और सेव चेंज करके रिस्टार्ट करें सिस्टम को और चेक करें कि आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हुई है या नहीं। अगर नहीं सॉल्व हुई तो आप 1 बाय 1 तमाम ये प्रोफाइल्स को सिलेक्ट करें, सेव करके रिस्टार्ट करें अपने सिस्टम को और चेक करते रहें कि आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हुई है या नहीं। तो फ्रेंड्स, इसका यही मेथड है कि हम इन मेथड्स को यूज़ करके अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। थैंक्स फॉर वॉचिंग द वीडियो।